बहरहाल स्वामी जी देखिए, पहाड़ों में बर्फबारी हो रही है तो उसका असर अब मैदानी इलाकों में दिख रहा है। ठंड बढ़ रही है, कोहरे की मार भी हो रही है, हर तरफ हम देख रहे हैं। और स्वामी जी ऐसे में खांसी जुकाम बुखार के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। पहले खांसी बुखार अगर किसी को होता तो 2-4 दिन में ठीक हो जाता था आदमी, लेकिन अब क्या है कि हफ्तों लग जा रहा है, खांसी बुखार जा नहीं रहा है। ये कोल्ड कफ और वायरल को दूर करने का उपाय योगाभ्यास के साथ साथ बताइए। तो देखो, एक तो योगिक जोगिंग के 2 ही अभ्यास कर लेना तो हमारे सब स्वामी जी आपको देख के डर लग रहा है। इनमें आधे तो एनआरआई हैं, आधे और ऐसे एक और ये दूसरा ऐसे पूरी छलांग लगाया करो पूरा। कुछ तो ऐसे ऐसे ही कर रहे हैं। अरे हमारे किसी के नट बोल्ट ढीले हो रखे, किसी के 33 ढीले हो रखे। तो अब देखो, अंदर से गर्मी पाने के उपाय। सर्दी जुकाम बुखार के लिए तो हमने ज्वरनाशक क्वाथ, ज्वरनाशक वटी, सुदर्शन घनवटी, गिलोय घनवटी ये बहुत पहले से बताई है। सच में इससे, और ये जो बुखार ठीक करने वाली जो प्रक्रिया है ना एलोपैथी की, ये लीवर को डैमेज करती है। और हम जिस कारण से बुखार होता है उस अंदर के इन्फ्लेमेशन को, उसके अंदर के कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस, कोई अंदर कुछ भी गड़बड़ घोटाला होता है उसको ठीक करते हैं। तो गिलोय से सुदर्शन महासुदर्शन घनवटी से, लक्ष्मी विलास से, संजीवनी से, जरनाशक क्वाथ से, चिराय कुटकी से हम बुखार ठीक करते हैं। और रही बात, अब ये मैंने कहा ना, अणु तेल तो खीसे में जेब में डाल के रखो, पर्स में डाल के रखना है माताओं। 5-5, 10-10 लाख के पर्स रख रखे, उसमें 25-30 रुपए की अणु तेल की शीशी भी रख लेना, लंबे लंबे श्वास। और फिर देखो, खाली पेट श्वासारी, खाने के बाद ये ब्रोनकोम, मुंह में केसर डालो, ये सिला तुलसी ना, इसको सिला तुलसी को पी लेते ना 5 बूंद। अभी मैं सुबह सुबह 5 बूंद मुंह में पी के आया था, ऐसे दूसरों को बताने के लिए पिया था, और ब्रोनकोम को चूस लिया। नहीं तो कंठामृत भी जबरदस्त, और पेट में ठंड लग जाए ना तो ये मिंट तुलसी एक्टिव, इसका भी ना मिंट का इसमें कैप्सूल है। और किसी को ज्यादा ही पावर पानी हो तो ये स्वर्ण शिलाजीत लिक्विड भी है, शिलाजीत कैप्सूल भी है, अश्वशिला भी है। आज ये पूरा का पूरा हमने मैदान इसी के लिए सजा रखा है। और सुबह सुबह सूर्य नमस्कार कर लिया करो ऐसे, और ये बहुत जरूरी है। और इसके साथ साथ फिर ये है ना, ये कर लिया करो ताड़ासन। ताड़ासन से फेफड़े भी अच्छा होता है, फेफड़ा भी अच्छा हो जाता है, और इससे ना पूरी बॉडी की स्ट्रेचिंग भी अच्छी हो जाती है, पूरा फेफड़ा खुल जाता है। देखो ऐसे, और लंबाई भी बढ़ती है स्वामी जी। तो आज जल नेति, सूत्र नेति से लेकर के, लंग बस्ती से लेकर के, नस्से से लेकर के सारे उपाय बता दिए हैं। अब देखो, ये बॉर्डर सिक्योरिटी का काम करता है, बीएसएफ का काम करता है नस्से, ये तो करना ही। और अंदर से ब्रह्मास्त्र का काम करता है खाली पेट श्वासारी, खाने के बाद कोरोनिल। और जिनके फेफड़े एकदम ढहे पड़े हैं, बेकार हो रखे, तो ब्रोनकोम चूस लिया करें। अब ये कमजोर लीवर वालों पर भी अटैक करता है तो लिवोग्रिट ले लो। अच्छा स्वामी जी, वालों पर भी अटैक करता है कोरोना, बैक्टीरिया, कोई वायरस, फंगस आदि एकदम से, तो रिनोग्रिट ले लो। कमजोर हार्ट वाले हैं तो अर्जुन की छाल दालचीनी पी लो। कमजोर दिल वाले के लिए हृदयामृत, और कमजोर दिमाग वालों के लिए मेधावटी मेमोरी ग्रिट, और कमजोर इम्यूनिटी वाले तो इम्यूनोग्रिट और इम्यूनोग्रिट गोल्ड। कुछ कह रहे थे तो मैं ये कहती स्वामी जी, आपने जहां नहीं रहेगी कोई कमजोरी का नाम ही बीमारी है। आपने सुबह सुबह ऐसा योगाभ्यास कराना शुरू किया कि अब गलती का एहसास हो रहा है कि स्वेटर पहन के नहीं करना था। अच्छा स्वामी जी, इस मौसम में निमोनिया का डर जिसका जिक्र हमने शुरुआत में कहा, हेल्थ एक्सपर्ट्स भी इस बात से घबराते हैं क्योंकि इसके केसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। निमोनिया बच्चों और बुजुर्गों पर तो सबसे ज्यादा अटैक करता है, तो योगाभ्यास के साथ साथ निमोनिया से कैसे बचा जा सकता है? छोटे बच्चे भी और बड़े बुजुर्ग भी, उन दोनों के लिए आप बताएं। तो देखो, निमोनिया के लिए एक तो ताड़ासन बताया था, तिर्यक ताड़ासन, वृक्षासन। फिर देखो ये ऐसे, यही कर लिया कर, ऐसे ऐसे
निमोनिया के लिए 3-4 छोटे छोटे उपाय। सबसे पहला घरेलू उपाय, हल्दी, अदरक, पुदीना, तुलसी का रस लिया, शहद मिलाया, पिलाया और निमोनिया भगाया। हल्दी, अदरक, तुलसी, पुदीना, इनको कूट लो, थोड़ा रस निकाल लो, उसको गर्म कर लो, थोड़ा गर्म गर्म में थोड़ा शहद मिला करके पिला दो और निमोनिया भगा दो। एक, चलो बैठ जाओ, बहुत देर हो गई खड़े खड़े। और ऐसे बैठ के, और गुग्गल और गाय का घी, इससे हवन करो। जैसे ये न्यूयॉर्क वाली बेटी बता रही थी, अब ये विदेश में भी जा करके इन्होंने हवन नहीं छोड़ा है। हवन बहुत जरूरी है। हवन जो है ना, ये जिस घर में हवन होगा उसमें कोई बैक्टीरिया, वायरस, फंगस असर नहीं करेगा और सर्दी भी नहीं लगेगी गर्मी के अंदर। अब निमोनिया के लिए स्वासारी गोल्ड, छोटे बच्चे को 1, बड़े को 2। ये स्वासारी गोल्ड निमोनिया की शर्तिया दवाई है। मैंने कितने लोगों को निमोनिया, और एक दूसरा बोलते हैं डबल निमोनिया हो गया जी, डबल निमोनिया। डबल निमोनिया भी हमने ठीक किया है। और ये भस्त्रिका करो, फिर ये भस्त्रिका जो है वो गोमुखासन के साथ करो और ज्यादा अच्छा, उष्ट्रासन के साथ करो, भुजंगासन के साथ करो तो और अच्छा। तो खाली पेट स्वासारी गोल्ड, और खाने के बाद ये ब्रोनकोम। किसको खांसी हो रही है? इधर आओ भाई साहब। हाँ, मैं तो सोचेंगे खांसी हो गई है। ये 2 गोली अभी चूस लेना, 2 गोली फिर दोपहर को चूस लेना और 2 गोली शाम को। खांसी तेरे पड़ोसी को भी नहीं होगी, उसको हो तो उसको भी दे देना 2 गोली। तो जिसको खांसी खुर्रा हो ना, 2 गोली चूस लो। ये ऐसे ही मुंह में डालने से ना गला एकदम साफ रहता है। आज मैंने ये 5 सिला तुलसी की ड्रॉप डाली मुंह में, ये निमोनिया के लिए बहुत अच्छा है। छोटे बच्चों को निमोनिया हो जाए तो सिला तुलसी दे दें, ये बड़ा जबरदस्त है। 5 मैंने ड्रॉप डाली और फिर ये ब्रोनकोम चूस लिया। उसके बाद आपने देखा मैंने कितने सप्तम स्वर में भी गाया था, गला ऐसे खुल गया जैसे जन्म जन्मांतरों के बंधन खुल गए हो। ये ब्रोनकोम खाने के बाद चूस लिया करे, खाली पेट स्वासारी ले लिया करे, निमोनिया और डबल निमोनिया। और फिर यदि छाती में वो पतंजलि बाम लगा लेते हैं और ये दिव्य धारा सूंघ लेते हैं ना, जैसे भाई साहब सूंघो। हाँ, ये बड़ा मजेदार है। आंख बंद करके नहीं तो ये दिव्य धारा ना आंखों में जाएगी सीधी। हाँ, आंख बंद करके नाक में से लो, मुंह से लो। तो ये छोटे छोटे उपाय जी हैं। स्वामी जी। और प्राणायाम तो परम औषधि है। प्राणायाम